फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज़ बिग ऑनर फॉर मी टू बी अ पार्ट ऑफ द हब द क्लब। एक बार इन लोग के लिए ज़ोरदार तालियां हब द क्लब के लिए। तो ये उनके लिए है, पीपल हु हैव लव्ड एंड लॉस्ट एंड आर स्टिल स्माइलिंग हियर लाइक मी। तो कभी आपने अपने पार्टनर से मैसेज किया होगा या आपने किया होगा, आपको मिला होगा कि स्मेलिंग लाइक यू। तो आइडिया केम फ्रॉम देयर कि तेरी खुशबू, तेरी सांसें, अरे तेरी खुशबू, तेरी बातें, तेरी यादों को भुला देना चाहता हूँ। तेरी खुशबू, तेरी बातें, तेरी यादों को भुला देना चाहता हूँ। सब कुछ वैसा होता कहाँ है जैसा मैं चाहता हूँ। तेरी खुशबू, तेरी बातें, तेरी यादों को भुला देना चाहता हूँ। इन तन्हाई के अंधेरों की एक नई सुबह चाहता हूँ। इन तन्हाई के अंधेरों की एक नई सुबह चाहता हूँ। अधूरी कहानी फिर से दोहराना चाहता हूँ। और मिलो जो तुम, फिर ये रिश्ते को ताउम्र निभाना चाहता हूँ। मिलो जो तुम, फिर ये रिश्ते को ताउम्र निभाना चाहता हूँ। सब कुछ वैसा होता कहाँ है जैसा मैं चाहता हूँ। सो गाइज, इन दिनों एक इंस्टाग्राम पे एक लड़की से मुलाकात हो गई एंड शी गॉट टू नो दैट आई एम परस्यूइंग स्टैंड अप इन पोइट्री। तो शी टोल्ड मी दैट टेल मी समथिंग नाइस। तो उसी दिन उसके ऊपर लिखा कि उगते हुए सूरज से मिलती हुई ज़िंदगी की तरह हो तुम। कि उगते हुए सूरज से मिलती हुई ज़िंदगी की तरह हो तुम। पहले बरसात की मिट्टी की खुशबू की तरह हो तुम। कि उगते हुए सूरज से मिलती हुई ज़िंदगी की तरह हो तुम। पहले बरसात की मिट्टी की खुशबू की तरह हो तुम। और इस दुनिया में रहने वाली उस दुनिया की अप्सरा हो तुम। तो आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा, ठीक है। जहाँ भी आपको अच्छा लगे वहाँ पे यू कैन क्लैप फॉर मी। तो एक थोड़ा कुछ रिलेट करूँगा मैं आपसे। तो तुम क्या जानो परवाने के दिल का हाल, ठीक है। तुम क्या जानो परवाने के दिल का हाल, अगर जान लो तो ये आंखें नम हो जाए। तुम क्या जानो परवाने के दिल का हाल, अगर जान लो तो ये आंखें नम हो जाए। लिखूं अगर तेरे मेरे मोहब्बत की दास्तान, तो ये कलम रोने पर मजबूर हो जाए। और लिखूं अगर तेरे मेरे मोहब्बत की दास्तान, तो ये कलम रोने पर मजबूर हो जाए। सींचूं इन्हें शब्दों के आंचल से, तो गज़ल बनने पर मजबूर हो जाए। कभी कभी आप पीपल हु आर इन लव, ठीक है, तो कभी कभी क्या होता है कि आप ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम आप जिसके साथ हो, ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम आपको लगता है कि ये पर्सन है, यही मेरी ज़िंदगी है, यही मेरी दुनिया है पूरी, ठीक है। और आप ये भी समझने लगते हो कि वो पर्सन की भी दुनिया तुम ही हो। लेकिन फिर पता चलता है आपको कि नहीं, आप जैसा सोचते हो वैसा नहीं है, ठीक है। तो उसके ऊपर लिखा है कि जिसको समझते थे हम सारी दुनिया खुद की, जिसको समझते थे हम सारी दुनिया खुद की, उसके लिए मुझे छोड़ के थी सारी दुनिया उसकी। कि जिसको समझते थे हम सारी दुनिया खुद की, उसके लिए मुझे छोड़कर थी सारी दुनिया उसकी। और उसके लगाए ज़ख्म अब भरे जाने लगे, उसके लगाए ज़ख्म अब भरे जाने लगे। और वक्त ने भर दी खाली जगह उसकी। तो कपल्स के लिए और जो अपने पार्टनर्स हैं उनके लिए एक सर्दी और बारिश, ये दोनों बहुत ज़्यादा रोमांटिक मौसम है। मेमोरीज़, ठीक है ना, मेमोरीज़ जो बनती है इसके अंदर बहुत अच्छी बनती है। लेकिन अब खाली जगह भर गई, ठीक है, लेकिन फिर भी जब आप वो गली, वो मोहल्ले, वो चौराहे से जब आप गुज़रते हो, तो एक सवाल मन में ज़िंदगी भर रह जाता है, ठीक है। तो ये पोइट्री के थ्रू मैं उस तक ये सवाल पहुंचाना चाहता हूं कि एक सवाल कभी खुद से कर पाओगे, एक सवाल कभी खुद से कर पाओगे कि उन सर्द रातों के एहसास को याद रख पाओगे। एक सवाल कभी खुद से कर पाओगे, उन सर्द रातों के एहसास को याद रख पाओगे। मेरे जज्बात को अपने होठों से मिटा पाओगे, मेरे जज्बात को अपने होठों से मिटा पाओगे। और अपनी आँखों में कैद मासूमियत को नज़रअंदाज कर पाओगे। और मेरी हल्की हल्की सांसों की तेरे कानों में बहती हुई आवाज़ को बंद कर पाओगे। एक सवाल कभी खुद से कर पाओगे। तो सच
अलग हो जाने के बाद में हर कोई अपनी अपनी वर्जन सुनाता है, लेकिन सच एक रोशनी की तरह होता है। हमारी आत्मा को पता होता है कि सच क्या है, ठीक है। तो अपनी बेवफाई के अंगारों से मेरी रूह को खाक करने के बाद, अपनी बेवफाई के अंगारों से मेरी रूह को खाक करने के बाद, सच की रोशनी तले कभी खुद को माफ़ कर पाओगे? एक सवाल कभी खुद से कर पाओगे? That's it from my side. My name is Yasin.